गर्दन देखा, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस, छोड़िए, थोड़ा इधर आइए, इधर आइए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस, छोड़िए, लंबा सांस, छोड़िए, सीधा हो जाइए, और आइए किनारे आइए, किनारे आइए और किनारे आइए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, इधर आइए, इस किनारे और किनारे आइए और थोड़ा किनारे आइए, बस। लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, इधर घूम जाइए करवट और किनारे आइए, थोड़ा और किनारे, बस। इसको अपने हाथ को पकड़िए, पेट ढीला रखेंगे, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, उस साइड और आगे आइए किनारे, लंबा सांस लेंगे, छोड़ेंगे, और इनका पैर उल्ट लीजिए तो कम, छोड़ दीजिए, पैर इधर कीजिए, सिर उधर कीजिए, घर में भी उठना है तो करवट लेके उठना है ना। आप थोड़ा सा कंधा में हाथ लगाइए और ऊपर जाइए, कंधा में हाथ लगाइए, कंधा कंधा इसमें से, हाँ हाँ, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए, शरीर हल्का रखिए, शरीर हल्का रखिए, शरीर गिरने दीजिए, हल्का दीजिए, गिरने दीजिए, पैर वही रखिए, पैर वही रखिए, लंबा सांस लीजिए, छोड़िए,